लेडीज और जेंटलमैन, आज होने वाली है सबसे फनी रेस। عندي خوش فاصلة يا أخي تفوز والله خوش رقصة يا أخي دوس عندي خوش فاصلة يا أخي 3, 2, 1, go! टॉमी फुल स्पीड में है। अरे वाह, कैट बिल्कुल प्रो ड्राइवर निकली। टॉमी भाई, नेक्स्ट टाइम प्रैक्टिस। कमेंट करो और बताओ कौन जीता।